कैमरा लगा हुआ है। जी हाँ, बताइए। ये रात को 4:30-5 बजे की सुबह के टाइम की घटना है कि 4 चोरों ने यहाँ बाटा शोरूम जो केसरगंज तिराहे पर है इस पर अटेम्प्ट किया था चोरी करने का और बड़ी डकैती डालने का प्रयास किया था। स्टेशन रोड व्यापारिक संघ की तरफ से जो गार्ड नियुक्त है लखन सिंह, वो अपने राउंड पर रहते हैं सुबह रात को 10 से सुबह 6 बजे तक। उनको सूचना मिली एक टैक्सी वाले के द्वारा कि वहाँ वारदात हो रही है कोई बाटा शोरूम पे। तो ये तेज़ी से दौड़ के आए तो 2 तो इसमें से निकल के भागे, 2 इंदिरा गांधी स्मारक की तरफ दौड़े जो इनके पीछे ये दौड़े। एक कांस्टेबल भी आ गए थे ऐसे में क्लॉक टावर के, उन्होंने उनका पीछा करा और एक को यहाँ दबोच लिया इंदिरा गांधी स्मारक पे और एक को अनाज मंडी में गिरफ्तार कर लिया। अभी वो दोनों सेल के अंदर बंद है क्लॉक टावर के अंदर। और इनकी सजगता से बाटा शोरूम के अंदर बहुत बड़ी चोरी होने की घटना बच गई। कोई फुटेज आया था? फुटेज तो इसमें कुछ ऐसा है नहीं कि इन्होंने कोई सीसीटीवी कैमरे लगा नहीं रखे हैं बाटा शोरूम के अंदर। आसपास की दुकानें खुलेंगी जब हमें मालूम पड़ेगा किसी के कमरे में आया होगा तो हम उसका कवरेज जरूर देखेंगे। कंपनी वालों ने कुछ बताया क्या माल जा रहा है? कंपनी वालों का कुछ नियम इनके ऐसे हैं बाटा के, क्योंकि ये इंटरनेशनल ब्रांड है तो उनके ऑडिट होगी, उसके बाद ही मालूम पड़ेगा कि इनका कोई माल भी गया है। वैसे ये कह रहे हैं थोड़ा बहुत कैश हम छोड़ के जाते हैं, वो गले में से निकला है। क्या माल था अंदर? माल तो पूरा देखो आप बाटा की कंपनी के अंदर जूते चप्पल सब कुछ है, सॉक्स वगैरह हैं, पॉलिश वगैरह हैं, लेकिन ऐसा कुछ लगता नहीं है ले गए। फिर भी एक ऑडिट आएगी उसके बाद ये आकलन करेंगे अपने माल का, जब मालूम पड़ेगा। नाम आपका? बालेश गोयल, स्टेशन रोड व्यापारिक संघ अध्यक्ष। कौन सी जगह है, रात को क्या घटना हुई? सर मैं यहाँ पे व्यापारिक संघ का गार्ड यहाँ गार्ड हूँ। बाटा चौराहे से लेकर रेलवे स्टेशन चौराहे तक का रनिंग घूमता हूँ। इंदिरा गांधी स्मारक है, वहाँ पे एक टैक्सी वाले ने आवाज़ लगाई, वहाँ एक को हमने वहाँ पकड़ा और एक को पड़ाव में जाके पकड़ा। एक कांस्टेबल भी थे हमारे साथ में और एक टैक्सी वाला। हम क्या हुआ था रात को? हुआ क्या था? हुआ तो वो तो इधर से टैक्सी वाला पीछे भागा था ना, तो बाटा में क्या हुआ? इधर तो ताला ये शटर तोड़ा गया खाली। कौन सी दुकान है ये बाटा कंपनी। क्या नाम है? मेरा नाम लखन सिंह है। मतलब मैनेजर के पास कॉलर है जी जी सर, जो कल परसों एक वारदात हुई थी यातायात कर्मी के साथ, उनमें किसको गिरफ्तार किया गया है? उसमें यातायात कर्मी की तरफ से एक एफआईआर दर्ज कराई गई है जिस पर प्रकरण दर्ज करके टोंकारमल नामक व्यक्ति है जिसने यातायात कर्मी से हाथापाई की थी, गाली गलौज करी थी, उसके विरुद्ध मुकदमा दर्ज हुआ है और उसी के अनुसंधान के दौरान हमने उसको अरेस्ट किया है और सक्षम न्यायालय के समक्ष पेश करेंगे। राजकार्य बाद में क्या है? राजकार्य के बाद में एक वीडियो भी तो वायरल हुआ था, मेरी जानकारी में नहीं है, ना मैंने देखा। प्रेम प्रकाश आश्रम सेवा मंडल आदर्श नगर आज से 72 वर्ष पूर्व स्वामी माधवदास जी ने सिंध छोड़कर जब हम हिंदुस्तान में अजमेर आए तब से यह आरंभ की है। यह आदर्श नगर में मंदिर 72 वर्ष पूर्व बनाया गया था। उसी समय से मंदिर में स्वामी टेऊराम जी की मूर्ति, गौशाला, प्रभु सिमरण के लिए स्थान और भोजनशाला का निर्माण किया गया था। पिछले 72 वर्ष में वह सारा निर्माण पुराना होने के कारण रिपेयर मांग रहा था और उसकी रिपेयरिंग बड़ी आवश्यक थी। इस वर्ष प्रेम प्रकाश आश्रम मंडल के ट्रस्टियों ने यह निर्णय लिया कि वापस इसका पुनः निर्माण किया जाए। तो आश्रम ट्रस्ट की द्वारा स्वामी माधवदास जी की और स्वामी टेऊराम जी की नई मूर्तियां बनवाई गई है। स्वामी टेऊराम जी की पूरे वर्ल्ड के अंदर इतनी बड़ी शानदार मूर्ति कहीं भी नहीं है, जो पहली बार अजमेर में 18 तारीख को स्थापित की जा रही है। मूर्तियों का शुभ आरंभ 18 तारीख को सुबह 10 बजे परम स्वामी महामंडलेश्वर स्वामी भगत प्रकाश जी जो जयपुर से पधारेंगे उनके कर कमलों द्वारा होगा। 10 बजे से लेकर 12 बजे तक स्वामी भगत प्रकाश जी और अन्य संत यहाँ सत्संग करेंगे। उसके बाद आम भंडारा होगा। संस्था के सारे विदेशों से और भारत के अनेक देशों से अनेक श्रद्धालुगण यहाँ पधारे हुए हैं। 12 बजे के बाद भंडारे में शहर के आमजन भी भाग लेंगे। यह प्रोग्राम एक अविस्मरणीय
सेलिब्रेशन खुशियों का। Ladies, gents and children, get ready for fun, food and full-on masti with shopping at Rajasthan Mega Shopping Carnival 2020 at Azad Park from 29th Feb to 9th March. Wide range of national and international products, clothes, ornaments, cosmetics, FMCGs, decorative items, foot mats, carpets, exclusive furniture, electronic items, health and fitness products and much more. Celebration खुशियों का। जी हाँ भाई, किस तरीके से खाते से पैसे निकले, क्या कॉल आया था, क्या हुआ? 14 तारीख के दिन के करीब 2:40 पर एक मेरे पास SBI की तरफ से, SBI कार्ड की तरफ से एक फ़ोन आया और फ़ोन पे मेरा वेरिफिकेशन वो लोग करने लगे और उन्होंने मेरे अकाउंट से रिलेटेड सारी जानकारियाँ मेरे को देने लगे। और फिर बैंक से मैसेज आए मेरे पास। मैसेज आए तो मैं मैसेज देख के थोड़ा चौंक गया। चौंकते ही फिर मैंने कुछ सोचा कि शायद ये मेरे पास जो SBI से ही मैसेज आ रहे हैं तो शायद मेरे वेरिफिकेशन की कॉल है। तो वेरिफिकेशन वो कंप्लीट करते करते उन्होंने मेरी निजी जानकारी थी जो उनके पास पहले से ही थी और उन्होंने पूरी जानकारी को वो करके मेरे को सख्ते में ले लिया। सख्ते में लेने के बाद मेरे से एक नंबर पूछा OTP, और वो मैंने OTP उनको दे दिया और OTP डालते ही उन्होंने 4 किस्तों में मेरे अकाउंट से मैसेज आने लग गए। जब मैंने मैसेज देखा अपने मोबाइल पे तो मैं सीधा बैंक गया। बैंक पे जाके मैंने अपने अकाउंट को होल्ड पे करवाया और मेरे करीब 30,000 रुपये ऑनलाइन चले गए। किस तरीके से बोला था, किस चीज़ का वेरिफिकेशन था? वेरिफिकेशन मेरा नाम वगैरह पूछा और मेरे को ये बोलने लगे कि 7,000 रुपये आपके अकाउंट में डेबिटेड होंगे। थोड़ी देर में फिर भी मेरे को विश्वास नहीं हुआ। फिर बोला कि आपका हम वेरिफिकेशन कर रहे हैं, एक OTP नंबर आएंगे। और वो OTP नंबर मैंने काफ़ी करीब 3 मिनट में वो OTP नंबर आए और मैंने जैसे ही OTP नंबर डाले तो मेरे पास मैसेज पैसे कटने के शुरू हो गए। अच्छा, मामला दर्ज करा दिया? मामला मैंने कोतवाली में मैंने एप्लीकेशन लगा रखी है। उन्होंने बोला है कि देखते हैं इस मैटर को साइबर उसमें पहुंचाएंगे। कहाँ रहते हैं आप? मैं फ़िलहाल मैं मेल नर्स ग्रेड 2 में यहाँ वर्तमान में JLN अस्पताल में कार्यरत हूँ और हाथीवाटा रहता हूँ। अच्छा, आपका यह हमारा आश्रम स्वामी गौरानंद आश्रम खारीपुरी पर यह हमारा स्वामी गौरानंद आश्रम है। इसमें जो है मैं स्वामी चेतन कृष्ण आप सबको जो है निमंत्रण देता हूँ। आकर के 3 दिवसीय यह जो है प्रोग्राम है उसमें आकर के दर्शन देंगे। आज जो है सुबह यात्रा भी हुई, कलश यात्रा हुई, हवन होगा, अभी पाठ साहब की आरंभ भी होगी, शाम को प्रवचन है और कल माता की चौकी है और परसों बैराना साहब है। सभी आकर के दर्शन देवे। संतों महात्माओं का भंडारा भी होगा और जनरल भंडारा भी है, आप जो आकर के दर्शन देवे। प्रेम प्रकाश मंडल जो है विश्व विख्यात प्रेम प्रकाश मंडल है। इनके स्वामी ग्वालानंद जी है, ग्वालानंद आश्रम जिनका पुणे में भी स्थान है, हरिद्वार में, अजमेर में, यहाँ ग्वालानंद मार्ग पर खारीपुर में बना हुआ है। यहाँ आश्रम में स्वामी ईश्वरानंद जो संस्थापक थे इस आश्रम के, उनका 3 दिवसीय आयोजन रविवार से स्टार्ट हुआ है, प्रारंभ हुआ है। जो भी कलश यात्रा विभिन्न मार्गों से होते हुए स्वामी चेतन कृष्ण जी महाराज के नेतृत्व में नाचते गाते झूमते कलश यात्रा यहाँ वापस पुनः आश्रम पहुँची है। यहाँ अभी हवन यज्ञ होगा, सायकाल विभिन्न संत महात्माओं के सत्संग प्रवचन होंगे, कल प्रातःकाल सत्यनारायण भगवान की कथा होगी, सायकाल माता की चौकी होगी, परसों शहर के और विभिन्न बाहर के आश्रमों के संत महात्माओं का चेतन कृष्ण जी महाराज की अध्यक्षता में संत समागम होगा। उसके पश्चात सायकाल पूज्य झूलेलाल साहब के बहराने की सवारी होगी, उसमें पल्लव प्रार्थना और सब आयोजन के बाद जो है सबकी प्रार्थना होती है। उसके बाद मेले का समापन होगा। तीनों दिन प्रातः एवं सायकाल निःशुल्क भंडारे की व्यवस्था की गई है जिसमें श्रद्धालु इसका लाभ ले सकते हैं। रमेश टालवानी प्रवक्ता। उसके बाद आश्रम परिवार के द्वारा 21 वर्गों का विवाह सम्मेलन किया जा रहा है। लोगों के सिंह आश्रम परिवार का सहयोग और मेरे पूरे शहर का भरपूर सहयोग है कि जिसकी वजह से आज हम लोग सामूहिक विवाह सम्मेलन कर रहे हैं। गोकुलधाम आश्रम द्वारा हर वर्ष फरवरी माह में एक सामूहिक विवाह सम्मेलन किया जाता है जिसमें सभी जाति के सभी समाज के लोगों को एक साथ एक छत के नीचे विवाह सूत्र में बांधने का प्रयास किया जाता है। ये गोकुलधाम आश्रम के द्वारा 5वां सामूहिक विवाह सम्मेलन है। प्रथम सामूहिक विवाह सम्मेलन हमने 8 जून 2017 को आसाराम चौधरी की कोठी में
8 जोड़ों के साथ पूर्ण किया था। दूसरे प्रयास में हमने 22 फरवरी 2019 को राधे रानी गार्डन गुलाबबाड़ी अजमेर में 6 दिनों से पूर्ण किया। कि आपकी लक्ष्मी को लेने के लिए विष्णु जी लॉयंस भवन बाला सुंदरी आपके सामने खाली लोटा रखा हो उसमें थोड़ा सा जल भर के दे दें। 16 फरवरी को ये सामूहिक विवाह सम्मेलन हुआ है। हम सभी आपसे बहुत निवेदन करते हैं कि आप भी इन बच्चियों के लिए आगे बढ़े। कम से कम एक परिवार एक बच्ची का विवाह अपने स्तर पर करें, यही मेरा निवेदन है। और ये कार्यक्रम मेरा आश्रम का ही नहीं बल्कि पूरे अजमेर शहर का है, सभी का है। इसमें कोई भी ऐसा देखिएगा, जब से मोदी सरकार 6 साल से केंद्र में बैठा है, उस जब से लेकर और आरक्षण के साथ समय समय पर छेड़छाड़ करता रहा। आरक्षण ही नहीं, हर उस संवैधानिक संस्था को बर्बाद करने की ठान रखी है जो संस्थाएं देश में नागरिकों के अधिकारों को सुरक्षित करती है। संविधान को कहीं न कहीं बदलने की कोशिश की जा रही है। पहले इन्होंने 2 अप्रैल पर जो आंदोलन हुआ, ये मोदी जी का ही कारण था, जो कि संवैधानिक संस्थाओं में आक्षेप करके और उसको बदलवाया। और अब उसके बाद में ओबीसी SC ST के जो पदोन्नति में जो आरक्षण की व्यवस्था है, उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के न्यायालयों में अपना पैरवी ढंग से नहीं करना। जो वकील इनके नियुक्त हैं वो किसी तरह से गरीब तबके व्यक्ति का कहीं को ध्यान नहीं रखते और वो कहीं न कहीं अनदेखी करते। उसको लेकर ऐसे फैसले आ रहे हैं जो कि देश के आम गरीब नागरिक को कहीं न कहीं कुठाराघात करने वाले हैं। हाल ही में पदोन्नति आरक्षण को लेकर जो फैसला आया है, उसको ये बताया गया कि वो मौलिक अधिकार ही नहीं है। तो मोदी जी, आप ये बताइए, इस देश के नागरिकों का मौलिक अधिकार बच क्या गए? जब समानता का अधिकार को तुम खत्म कर रहे हो तो मौलिक अधिकार बच क्या गया फिर को दूसरे? इसलिए हम ये मांग करते हैं कि इस पदोन्नति आरक्षण के मामले को संविधान की 9वीं अनुसूची में डाला जाए और संविधान में जल्दी से जल्दी सत्र बुलाकर इसमें विशेष वापस इसको करके और न्यायालय के जो फैसला है उसको बदलने का काम करें।